इस एसी का 4 साल से जेट मशीन सर्विस नहीं हुआ है, सिर्फ नॉर्मल सर्विस हुआ है। अभी हाल फिलहाल में एक लड़का आया था, वो ब्लोअर मशीन से इनमें हवा मार दिया और बोला कि हो गया सर्विस। तो कस्टमर जैसा खुद बोल रहे हैं कि उनके गर्दन पर हम हाथ दिए और सीधे रोड पे ले जाके छोड़े, बोले जाओ सीधे चलते रहना, पीछे मुड़ के मत देखना। वैसे ये फिल्टर तो साफ कर रखे हैं, लेकिन अंदर से कॉइल में हमको गंदगी दिख रहा है। अब तो हम इनके पूरे पैनल को खोल लिए हैं, अब इसके कॉइल के ऊपर गंदगी देखिए, गंदा तो है ये एसी।